ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। ये है जी समंदर कथा आबशार, जो नतिया गली से थोड़ा सा आगे हैफताबाद रोड पे तालाबाद जो कैंट है उससे आगे 12 गली के साथ ये रोड है, उससे नीचे जाना पड़ता है और फिर ये आबशार आती। पहले मैंने बताया पहले ऊपर झील भी थी, लेकिन वो झील है पत्थर आने की वजह से ख़त्म हो गई। बट स्टिल इट इज़ ए ब्यूटीफुल प्लेस फॉर पिकनिक। और देखे कितना खूबसूरत पानी, साफ पानी, इसमें अभी भी